नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल किचन स्टोरीज विथ डॉक्टर प्रीति। घर का खाना बेहतर खाना। तो यूपी से बिलोंग करने और बहुत सारा समय यूपी में बिताने के कारण जो तहरी से जो रिश्ता है वो बहुत ही गहरा है। हम सभी यूपी वाले विंटर्स में इस कंफर्ट फूड को बहुत एंजॉय करते हैं क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा कुकिंग का मन करता नहीं है। तो जो भी सब्जियां मार्केट में मिलती हैं वो सभी को लाओ, चावल के साथ कुछ मसालों के साथ मिला करके तहरी बनाओ और कुनकुनी धूप में चटाई बिछा करके इस तहरी को मज़े से एंजॉय करो विथ फैमिली। तो ये हम सभी की यादों में बसी हुई एक रेसिपी है जिसको कि हम अगर दूसरे स्टेट्स में भी जाते हैं, दूसरी कंट्री में भी जाते हैं तो भी बनाते हैं और उन सारी यादों को एक साथ समेट करके इसके साथ एंजॉय करते हैं। तो इसकी डिटेल रेसिपी मैंने अपने चैनल पर पोस्ट कर दी है उसी फ्लेवर और उसी यादों के साथ। तो आप जाइए, उस रेसिपी को देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए। बाय बाय।